एक अंधेरी रात में बारिश की बूंदें खिड़की से टकरा रही थीं और एक छोटी सी लड़की अपने कमरे में बैठी थी जब अचानक एक रहस्यमय आवाज उसके कानों में आई, इस किताब को मत खोलना वरना तुम कहानी के अंदर कैद हो जाओगी। लेकिन लड़की ने जिज्ञासा में किताब खोल दी और वह एक नई दुनिया में पहुंच गई जहां एक नन्हा तोता उसका हमराही बन गया। एक शाम जब बारिश हो रही थी, छोटी सी लड़की अलीज़े अपने कमरे में बैठी बोर हो रही थी। उसके साथ उसका नन्हा दोस्त तोता चहचहा रहा था। अलीज़े की नजर अचानक एक पुरानी अलमारी पर पड़ी जो हमेशा बंद रहती थी। वो हमेशा सोचती थी कि इस अलमारी में क्या है, लेकिन इसके वालिदैन ने इसे कभी खोलने नहीं दिया। क्या तुम्हें नहीं लगता कि हमें देखना चाहिए कि इसके अंदर क्या है? तोते ने अपनी गर्दन मोड़ते हुए कहा। हाँ, मुझे भी तजस्सुस हो रहा है, अलीज़े ने जवाब दिया। अलीज़े ने अलमारी का दरवाजा खोला और अंदर एक पुरानी सोने की जल्द वाली किताब देखी। किताब की जिल्द पर एक पुरस्कार तहरीर थी। ये किताब जादुई कहानियां सुनाती है, लेकिन संभल कर कहीं तुम कहानी का हिस्सा ना बन जाओ। ये बहुत दिलचस्प लग रही है, अलीज़े ने कहा और किताब खोल दी। जैसे ही इसने पहले सफ़े को पलटा, एक तेज रोशनी निकली और अलीज़े और तोता अचानक एक जंगल के बीच खड़े थे। जंगल रंग बरंगे फूलों, ऊंचे दरख्तों और परिंदों की चहचहाहट से गूंज रहा था। हम कहाँ आ गए हैं? अलीज़े ने हैरान होकर पूछा। शायद हम किताब के अंदर पहुंच गए हैं, तोते ने कहा और उसकी आंखें चमक उठी। ये एक जादुई दुनिया थी जहां हर चीज जिंदा और बातूनी थी। वहां उन्हें एक छोटा खरगोश मिला जिसका नाम चमचम था। चमचम ने उन्हें बताया कि ये दुनिया किस्से कहानियों की वादी कहलाती है और यहाँ हर कहानी जिंदा होती है। लेकिन हमें यहाँ से वापस कैसे जाना है? अलीज़े ने चमचम से पूछा। सिर्फ वही बच सकता है जो आखिरी सफ़े पर पहुँच जाए और कहानी को पूरा कर दे, चमचम ने जवाब दिया। अलीज़े और तोते ने अपनी मुहिम का आगाज किया। वो मुख्तलिफ कहानियों के किरदारों से मिले। शीरी शहजादी जो अपने गुमशुदा जादुई ताज को तलाश कर रही थी, शरारती बोना जो हमेशा मजाक करता था और अक्लमंद उकाब जो हर मुश्किल का हल बता सकता था। एक दिन अलीज़े और तोता एक अंधेरी गार में दाखिल हुए जहां एक जहरीला सांप जालिम नाग उनका इंतजार कर रहा था। तुम यहाँ क्यों आए हो? नाग ने फुंकारते हुए कहा। हम अपनी दुनिया में वापस जाना चाहते हैं, अलीज़े ने कहा। तो फिर मेरी पहेली का जवाब दो वरना यहाँ कैद हो जाओगे, नाग ने धमकी दी। पहेली ये थी, ऐसा क्या है जो जितना बांटो इतना ही ज्यादा होता है? अलीज़े सोच में पड़ गई, लेकिन तोते ने फौरन कहा, इल्म। नाग ने हैरान होकर कहा, सही जवाब, तुम जा सकते हो। उन्होंने जल्दी से गार को छोड़ा और दौड़ते हुए जंगल के आखिरी हिस्से तक पहुंचे जहां एक बड़ा दरख्त था। दरख्त पर एक दरवाजा बना हुआ था जिस पर लिखा था आखिरी सफ़ा। अलीज़े ने दरवाजे को खोला और अचानक एक तेज हवा का झोंका आया और वो दोनों वापस अपने कमरे में पहुंच गए। वाह, ये तो जबरदस्त था, अलीज़े ने कहा। हाँ, लेकिन शायद हमें दोबारा ऐसी किताब न खोलनी चाहिए, तोते ने मुस्कुराते हुए कहा। अलीज़े ने किताब को बंद किया और अलमारी में वापस रख दिया। वो जानती थी कि इस किताब में अभी भी बहुत सी कहानियां हैं, लेकिन वो समझ गई कि हर चीज के लिए वक्त और जगह होती है। कहानी का नतीजा इल्म बांटने से बढ़ता है और हमें हमेशा दानिशमंदी से अपने फैसले करने चाहिए। प्यारे बच्चों, अगर आपको मजा आया तो जल्दी से वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आप हमारी मजेदार कहानियां मिस न करें।